15 अगस्त 2029 को लाल किले से कौन बोलेगा? मोदी जी ने शायद फैसला ले लिया है। राजनीति के गलियारों में चर्चा है कि 2027 का यूपी चुनाव योगी जी के लिए मोदी जी का फाइनल टेस्ट है। मोदी जी ने योगी जी को फ्री हैंड दे दिया है। यूपी जीतो और देश का दिल जीतो। अगर 2027 में योगी जी ने यूपी में रिकॉर्ड जीत हासिल कर ली तो समझो 2029 में उनका रास्ता साफ है। क्या आपको भी लगता है कि योगी जी ही मोदी जी के असली उत्तराधिकारी हैं? अपनी राय कमेंट में नेक्स्ट पीएम योगी लिखकर जरूर दें।